भाई ये यार ये सबसे पापा की परी का इंडिकेटर देखो किधर जा रहा है यार, ये गुस्सा उड़ाते हैं कसम से। राइट वाला इसलिए दिया कि हम लेफ्ट से निकल जाए। ओ भाई ये मार आएगा उसके सामने बोल रहा है। यहाँ से ये देखो ये चीज़ सामने से फ्रंट मीटर। बट फॉल्ट इधरों आता है, कुछ मिट्टी वगैरह फंसी है ना अगर यार। सर्विस सेंटर है ये लगना पता उससे दसने बंदे की। ओ यार तूने गलत बोला, इसका मतलब कि हम इधर से निकले। भाई देखो हमने अपना रूल पूरा किया, उसने बोला इधर से निकलो, हम इधर से निकले यार। ये देखा वहाँ किधर आ रहा हाला। हाँ What's happened bro? भाई these are the normal thing for us. आज ब्लॉग की शुरुआत मैं कर रहा हूँ, क्यों? क्योंकि बाइक की सीट वगैरह फट चुकी थी। बाइक का थोड़ा बहुत छोटा सा एक्सीडेंट हुआ था बाइक के दोस्त से, आगे नीचे टूट चुका है, उसके शॉकर थोड़ी बहुत ख़राब है, साइड का मतलब पैनल चले गया, एक साइड से रगड़ गया है। तो चलो मैं आपको बाइक दिखाता हूँ। सीट बाइक भी काफ़ी टेंशन में है। ये देखो कुछ नहीं होता यार भाई, सीट ना यहाँ से चीरा लगा था सीधे पूरा, मतलब मैं अल्ट्रा वाइड में दिखा रहा हूँ, आपको समझ नहीं आ रहा होगा। यहाँ से ये देखो ये चीज़ सामने से फ्रंट मीटर। कुछ नहीं होता भैया, टेंशन नहीं लो यार, हो जाएगा, सस्ते में ही हो जाएगा। ठीक ओ यार पैसे की टेंशन थोड़ी है यार, इतने टाइम से बाइक को संभाल के रखा। ये देखो ये भी दोनों साइड से, फ्रंट शॉकर से ये देखो भाई, ये भी गया है, ये तो मतलब पूरा बाहर ही आ रहा है। बोलो यार मीटर भी गया, मोटा खर्चा होने वाला है यार इसके ऊपर। अब मतलब अच्छा खासा खर्चा आएगा। यहाँ से पटरी गई है, बाकी यार सीट का था वो पहले यार सीट लाया था। नंबर प्लेट भी जो है वो मतलब पीछे से टूट चुकी है, देखो टेढ़ी हो चुकी है। टायर भी अब इसका मतलब एक ही बार मोटा खर्चा आएगा। टायर भी काफ़ी तो यूज़ हो चुका है, उसको भी थोड़ी मतलब महीनों बाद कराना पड़ेगा। वॉश भी नहीं हो रखी बाइक। तो चलो भाई अब मिलते हैं आपको सर्विस सेंटर जाके। ओ गाइस यार डालता हूँ ग्लव्स वगैरह, निकलते हैं यार यहाँ से। सर्विस सेंटर जाना था। बाकी सीट तुम्हारा भाई, ये सीट वगैरह देख लो भाई, ये डलाई थी वहाँ से। ओ भाई ये नीचे कैसे हो गया भाई, इसको ऊपर ही रख। ओए हाय ये बंदा पीछे बैठता है ना, इसको दब लगती है यार, ये नीचे हो जाता है, उतरता है ना आराम से उतरा कर, उस साइड से उतरा कर, इधर से नहीं उतरा कर, इस साइड उतरा कर। यार चल कोई नहीं, करते हैं स्टार्ट यार सीधे सर्विस सेंटर। यार मेरा ना बिल्कुल ही मन नहीं कर रहा बाइक को चलाने का कसम से। चल बैठ यार, खिंच पीछे यार, नहीं हो ज़्यादा बैठा बाइक। और देख लो कसम से सल्फ कितना लंबा लिया है इसने। क्यों क्यों टूटा? भाई टूटना ही दिख रहा है मेरे को, और कुछ नहीं दिख रहा। क्या टूटा? गान टूट जाती मेरी, और कुछ नहीं। बाकी यार टूटा है बट आवाज़ देखो, आवाज़ ठीक है यार। आवाज़ ओके यार एकदम, बट पार्ट्स ओके नहीं है इसके। नहीं यार निकलते हैं यार। यार मेरे को ना इस टाइम पे काफ़ी ज़्यादा ही दुख में हूँ मैं, क्योंकि यार मैंने इसको इतना प्यार से रखा यार, इसको इतना प्यार से रखा यार, अब इसको टूट गई यार। ये देखो माँ, ये तक हिल गई इसकी। यार इसको बड़ा ही प्यार से रखा था, लाइटें लगाई हैं, इतना कुछ किया है इसके लिए। या फिर अगला बंदा ऐसे बाइक से पुठ भंगे कर देना, दिल को बड़ी ज़्यादा दुख होता, बड़ा ही ज़्यादा दुख होता है यार। इधर दुकानें बंद हैं, की चक्कर? ओ कैमरा चेक करना, शो के कर रहा है आगे। यार बंद हो यार बाइक। भाई गाइस यार बाइक में पेट्रोल हो चुका है थोड़ा कम, मेरे पास इतने ज़्यादा पैसे नहीं है। मैं बाइक का जो भी खर्चा आएगा वह पहले मैं उधर, यार इसका ये कौन सेट है ना,
ये तक इसका हिल चुका हुआ है। तो मैं बाइक को ठीक वगैरह करा के उसके बाद ही जो करना होगा मैं करूँगा, मतलब पेट्रोल वगैरह डलाऊँगा। अभी यार मैं इसमें पेट्रोल नहीं डला सकता क्योंकि पैसों का सिस्टम नहीं है। बट यार जा रहे हैं उधर, पता नहीं कितना खर्चा आ जाएगा, मेन चक्कर है वो। तो खर्चा वगैरह करने के बाद, मतलब खर्चा जब हो जाएगा उसके बाद ही मतलब मैं देखूँगा कि कितने का पेट्रोल डलवाना है, कितने का नहीं डलवाना है। ओ प्रभा यार, ये पिग्गू है कहीं। भाई मच्छर गया इसको ऑटो वाले को, साला बहुत ठीक है ऑटो वाला। भाई हमसे बंदा वो सही है भाई, बोल गया उसको। हम गफे रहा उसको, कह रहा वहाँ चलाना नहीं आता ऑटो तेरे को। ओ भाई ABS की लाइट ऑन हो रही है, ABS की लाइट ऑन हो रही है, पानी के चक्कर है यार। नहीं साले इंजन नहीं सकता। साले ABS का बड़ा खर्चा आता है वहाँ ने। ना पेट्रोल का चक्कर नहीं होता यार। मैं भी चेक कर, मतलब कुछ फंसा होगा आगे, शायद चेक करता हूँ एक बारी। यार इधर ही, बट फॉल्ट इधरों आता है, कुछ मिट्टी वगैरह फंसी है ना अगर। यार सर्विस सेंटर है जी लगना पता, उसी दसने बंदे की। ABS की प्लेट गर्म हो रही है। आहो चल बैठ यार, जल्दी चलते हैं उसके बाद। ABS फेल वाली होना ता बड़ा ओ कितना नहीं गर्म हो जाना। पिछले टायर दा बदलाव मारो नहीं जुले, पिछले टायर 10 ने 80 यार पानी की हुआ था साला बाइक की। बाइक चल के रूट कहां ना यार मैं वो नहीं करता यार इससे। बाइक थोड़ी सेल करनी है, इससे अपने गोल रखना। मैं वहाँ है वो ठीक हो गया। वही हीट अप मैं चेक करूँ एक मिनट। वो वर्क कर रहा है स्लिप हुआ टायर। हाँ वो भाई मेरे दिल को थोड़ा भरोसा गया। माँ ये बैटो वाला कट मार रहा है इधर, पीछे मारेगा वो। फिर से एक बार और चेक करता हूँ यार। मिट्टी जगह घास पे भी कर सकता था, नहीं बट इधर पत्थर पे करूँगा चेक। वर्क तो कर रहा है यार, पता कब चलेगा, थोड़ा स्पीड में चलेगी ना बाइक। बट ठीक है यार, चल रहा है, वर्क कर रहा है। वही फॉल्ट था साला। हाँ भाई हम करेंगे इसके अंदर इंजन ब्रेकिंग। बट भाई इन बंदों का कोई नहीं है भाई, इधर से उधर घूमेंगे। हमें ही संभाल के चलना पड़ेगा। नहीं उड़ता यार, चेक कर रहा हूँ पावर है कि नहीं। पावर तो है। भाई गियरिंग वगैरह हर एक चीज़ प्रॉपर चल रही है, बस इसको थोड़ी टूट फूट हो गई और कुछ नहीं, बाकी एकदम मस्त चल रहा है। भाई पावर देख लो आप, क्या आप मस्त फील दे रही है पावर के अंदर। भाई स्प्लेंडर वाले के साथ रेस करें, स्प्लेंडर वाले के साथ की गल। भाई डर रहा है बंदा। भाई मुश्किल किधर से आ रही है जलने की? ऑटो के अंदर से वो ऑटो सड़ रहा है भरावा। ऑटो सड़ रहा था यार।
भाई बंदा डर रहा है पीछे यार, इसको स्लो पे। ओए अपने कैमरे चेक तो कर, व्यू कैसा आ रहा है, व्यू चेक करना कैसा आ रहा है। नहीं दिख ले एक बारी, टेढ़ा नहीं हो गया कुछ। हाँ बस व्यू चेक कर, मैं बल्ले ही हूँ। भाई इधर लोग बड़े समझदार हैं, बिना ट्रैफिक लाइट के लोग रुके हैं, रोका किसने इनको? नहीं भाई थल्ला करना कि ऊपर कैमरा। ओ भाई इतना टाइम। भाई आपको इधर का एक मैं चमत्कार, ओ माए ओके है यार। मैं पहले आपको दिखा, ओ यार ये रेड लाइट है, लोग फिर भी चल रहे हैं यार, ये क्या चक्कर है? ओ रेड लाइट है, लोग फिर भी जा रहे हैं। सीधी सुहा भाई, लाल लाल भाई, ये क्या रोड की कंस्ट्रक्शन चल रही है, पूरा खराब काम। जा सकते हैं ना, हम इधर से जाएंगे बट यार इधर होएगी ABS चेक, बट मैं नहीं कर रहा इधर चेक। ओ भरावा तू गिर नहीं जाना, फोन जेब विच पा। गाइस यार एक मेन प्रॉब्लम तो मैंने आपको दिखाई नहीं इसके अंदर, थोड़ा खाली जगह होता हूँ तो फिर ही दिखाऊंगा। भाई ये गाने सुन रहा है पीछे, इसको गिरा दूंगा मैं। चाचू भाई बाइक का पेट्रोल ख़त्म हो जाएगा मेरे को लगता है। धक्का लगाना पड़ेगा कसम से। क्या दिन आ गए मेरे पास, पेट्रोल के पैसे भी नहीं जुड़ रहे अभी। ये क्या चीज़ है, किसकी छुट्टी हो गई इधर? ओ भाई ये यार, ये सबसे पापा की परी का इंडिकेटर देखो किधर जा रहा है यार, ये गुस्सा उड़ाते हैं कसम से। राइट वाला इसलिए दिया कि हम लेफ्ट से निकल जाए। ओ भाई ये मार आएगा, उसके सामने बोल रहा है। हम लेफ्ट से निकल जाए। राइट में आ रही है। चल निकल, जिधर से मर्जी जाएंगे। पुत्र उसको गुस्सा चढ़ गया ना, मगर लगेगी वो। कहाँ गई वो, कहाँ गई वो? इंडिकेटर की तरह भाई, इंडिकेटर भाई हम स्पेशली आए हैं इंडिकेटर। वो चल रहा है इंडिकेटर। ओ यार तूने गलत बोला, इसका मतलब कि हम इधर से निकले। वो भाई आगे भी है। भाई देखो हमने अपना रूल पूरा किया, उसने बोला इधर से निकलो, हम इधर से निकले। फिर R15 वाला वो फाइटर बंदा हमें मिल चुका है, हमारे आगे रास्ता बना रहा है। कैमरा नहीं ऑन, भाई बाइक उड़ रही है। इनको कहाँ से उड़ाए? ओ भाई वो दूर आ गया। बट फिर भी यार साथ साथ ही चल रहे हैं, ज़्यादा वो नहीं है, हमें डिस्टेंस नहीं है बीच में। ओ भाई ये क्या कर रहा है, समझिए भाई, इसकी ब्रेक बड़ी खतरनाक होती है भाई। ओ भाई ये देखो मोटरसाइकिल वाला किधर जुड़ रहा है उसके साथ ट्रक के, ये गाड़ी वाले को ठोकेगा। भाई ट्रक वालों से बच के, बट लोग नहीं समझते यार। ये देखा माए किधर आ रहा हला। भाई साहब
भाई की पावर है मस्त। भाई मेरे को ना अभी जो मज़ा आ रहा है गाना गाने का, तेरे मस्त मस्त दो नैन मेरे दिल का ले गए चैन। पीछे वाला दोबारा कह रहा है गाना कौन सा गा रहा है। भाई वो अच्छी बात है, पिछले ABS नहीं, अगर पीछे ABS हो ना बाइक नहीं रुकती। वो हमारी सर्विस, वो तो पीछे रह गया शोरूम, बट वो बेकार है जिधर से हमने बाइक ली थी, वो इन्हें सही नहीं है। हम आगे वाले पे जाएंगे, उधर बंदा है बाकी, उसको फ़ोन किया था पीछे मैंने, कहता हाँ भैया आ जाओ यार कर देते हैं चेक क्या फ़ॉल्ट आ रहा है। और गाइस यार हम एजेंसी के पास पहुँच गए हैं। यार ये देख लो, मैं दिखाता हूँ आपको, देख कैसे ब्रेक मार रहा हूँ, ये सिस्टम हिल रहा है इसका, ये बीच में ये देखो, ये पूरा हैंडल हिल रहा है इसका। यही बंदे को दिखाना वहाँ पर कि होगा ठीक उससे कि नहीं होगा। और भरावा ये बस वाला किधर का, यही भरावा इन दोनों डरिए, रहने दे साले, बड़ी बड़ी बस है भाई। गाइस यार बस वाला था, रिस्क ज़्यादा था तो बाइक को पीछे ही रोक दिया, डर लगता है यार। भाई कहाँ है यामा हमारा, वो ये यामा। चलो भाई कराची री सैटिंग अंदरू रस्सा कड़ा हो कोला चाचू खोली दो करना, इतने टायर खड़ा है रा। कहाँ हैं हमारे भैया जी। थक गया यार बड़ा। तेल भी पाना यार, हूँ तो तेल ब्लिंक बड़ा गंदा मारा है। ब्लिंक का था फॉल्ट है सी सही है तेल है ना ना। चल बैठ, ओ कार्ड निकाले, बैठिया बैग ले ले अपना, बैग च मार ली। खाने की जगह फ्रूट शूट नहीं खाने की यार, तू खाएगा? चल मैं खाई लगा, तू नहीं खाना। फास्ट फूड खिलाया, 40 रुपये और गाइस यार बाइक को हमने यहाँ से निकाल दिया, चाचू गुदरी कुदना भैया अंदर है कोई, दे गेट पास दे दे। भाई इनका बड़ा गंदा सिस्टम है, गेट पास ये वो। गाइस यार हम जा रहे हैं आज रॉन्ग साइड, किसी और को ठोकेंगे। तू साले मेरे साथ नहीं चिपका कर पीछे उड़ा। भाई लोगों को कुछ पता नहीं है, बोलेगा कोई लड़ने आ रहा है, बोलेगा रॉन्ग साइड क्यों जा रहे हो, क्यों जा रहे हो, लड़ेगा मारना। आराम से जाना पड़ेगा हमें। गाइस यार बेसिक रख के अंदर से आ गए हैं। भाई बंदे ने इतना ज़्यादा खर्चा बोल दिया, जेब में पैसा कोई नहीं, खर्चा इतना ज़्यादा। तो मैं हाँ यार भैया अब है नहीं इतने पैसे, फिर मतलब हमने नहीं कराया, थोड़ा सा इसके स्क्रू वगैरह टाइट कराए। बाकी यार देख लो डिस्प्ले वैसे की वैसी ही रही, नहीं कराया ठीक यार। मेरे को बड़ा अफसोस हो रहा है यार, खर्चा बड़ा ज़्यादा बोला यार। खाली कोई इधर ये वाला स्क्रू है ना, इसको कुछ इसका सिस्टम करने, हाँ वो कर दूंगा रुक जा। मतलब इसको खाली दिखाने के लिए उन्होंने 3000 बोला, और इसके अंदर का कोई पार्ट था उसको करने के लिए 1500। यार मेरे जेब में इतने पैसे हैं नहीं, तो इनको पे कहाँ से करता। तो मैं अब यार नेक्स्ट टाइम आऊँगा अगर, तो इंश्योरेंस वगैरह ही क्लेम करेंगे। यार ये जाम कैसे लग गया इधर।
ये क्या चक्कर हो गया इधर गाइस यार जरा इस रोड पे जाम ही बड़ा ज़्यादा हो गया ऐसे तो खाली रहता था तभी मैं साइड से आया यार आज मेरा दिमाग खुद ही ख़राब हो रहा है इतना ज़्यादा खर्चा बोल दिया इतने पैसे कहाँ से लूँगा पता नहीं पीछे क्या ही बोले जा रहा है भाई ये यार आज ना मूड थोड़ा ऐसे ही हो गया ठंडा सा क्योंकि यार उसमें अंदर इतना खर्चा कैसे बोल दिया यार मेरे को लगा नॉर्मल से खर्चे में हो जाएगा ठीक भरावा बैंड वाला जहाज है इसके पास लोगों को नहीं देख रहा है मैं जा रहा है यार ये रोड गंदा है पहले अच्छा था अब जाम बड़ा भाई सेफ्टी फर्स्ट other safety also and our safety also works on two things both the safeties यार थोड़ा दिल को खुश करते हैं बाइक को उड़ा के ये किधर पहुंचे हम न्यू रास्ता देख ले भाई हाँ ना यार वे मॉल साला चाचू भाई शो आ गया था पूरा करने साला पागल साला शौका लगा गया था करने पूरे माँ पागल हो गए यार इधर से गिरा गया था यार पूरा नाड़ पे नाड़ चढ़ा गया था भाई सरदारों को भी आगे जान देंगे भाई मेरे को लगता है कि मेरे को अपनी सीट के पीछे ना कुछ बनवाना पड़ेगा कि पीछे वाला बंदा आगे ना आए ये भाई पीछे वाला बंदा रगड़ देता है पूरा आगे वाले को कुछ मेरे को बांध के रखना पड़ेगा पीछे ओ भाई क्या हैंग गया मैं कट मार सकता था इधर भी बट मैं नहीं स्लो ही जाता हूँ VPS हाँ हाँ यस ब्रो हाँ व्हाट्स हैपन ब्रो भाई यार तुम बड़े डरते हो यार तुम बड़े डरते हो भाई तुम बड़े डरते हो तुम बड़े डरते हो यार भाई these are the normal thing for us भाई नीमा हार स्लिप मैं चला रहा हूँ ना भाई आई हैव फुल ट्रस्ट ऑन माई बाइक
ट्रस्ट ऑन योर बाइक ब्रो, आई विल शो यू, आई विल शो यू ब्रो। एक गड्डी किधर आ रही है? भाई आई नो द प्लेस। ओ वेयर इज द ट्रैफिक लाइट? है ही नहीं ट्रैफिक लाइट। यहाँ से आगे हम बहू प्लाजा। ओए इधर से आगे जाएं कि इधर जाएं? इधर ही चलते हैं यार। बहू प्लाजा उधर, ये नहीं शैल होंदी इधर यार। अगे है एक और। ओ भाई ये देखो खिड़की खोल गया, देखा? हाँ ओ भाई तेज़ नहीं चलाना है। नो ब्रो। हो गाइस यार थोड़ा गे से सर्विस हुई कि हमारे बंदे ने बड़ा खर्चा बोला यार, तो यार मैं काफ़ी ज़्यादा थक गया हूँ। तो बाकी अब नेक्स्ट डे सोचूंगा कि बाइक को कब ठीक कराऊंगा। तो नेक्स्ट टाइम जब फ्री होगा तभी जाऊंगा। तो यार इस ब्लॉग को हम करते हैं यहीं पर एंड, और मिलते हैं यार आपको एकदम नेक्स्ट ब्लॉग में। वैसे यार हम यहाँ पर कुछ खा लेते हैं और आपको मिलते हैं हम यार एकदम नेक्स्ट ब्लॉग में।